प्यार करें। और वैसे तो हम दोनों वक्त मिले बाल पर तू इतनी बात तू कहाँ जा रही है? मैं मर जाऊंगा। कहाँ जा रही है तू? मैं मर जाऊंगा तेरे बिना। मैं प्यार की बात कर ले, जान देन पर तैयार है। अरे मुन्ना डाकू आज यार कुछ नहीं मिला यार। अगर आज खाली हाथ गए ना तो साला सरदार बहुत मारेगा आज हमको। जबकि डाकू मिल जाए किधर से भी आ रहा हुआ। अरे साले को ढूंढना तो पड़ेगा नहीं, साला गब्बर जितना नहीं छोड़ेगा अपने को यार। कुछ नहीं गब्बर से बोल देंगे आज क्या हुआ खाली हाथ से ही। अरे सारा ढूंढते हैं यार। अरे बोरी गिरा चल साले। रुक क्या है तेरे पास? पैसे निकाल। ये डाकू जखड़ी सिंह और ये डाकू मुन्ना, जानता है तू? सरदार को जानता है तुम्हारे को? क्या माल लगा? चल माल लगा। इधर में क्या है? माल लगा। कर मत। क्या माल? पैसे किधर है? पैसे निकाल। पैसे निकाल। चल पैसे निकाल। किधर जा कहाँ रहा है? किधर जा रहा है? क्या चूतिया मारना हमको है? सरदार नहीं छोड़ेगा हमको। क्या रुपए छोड़ेंगे? पैसे निकाल। जब कर इधर का देख देख बात देख। नहीं बोल रहा अभी है। अरे इधर इधर क्या कितने रुपए हैं? देखा एक तमंचा ले भाई। पैसे करेगा? पैसे नहीं, फोन डालो तुमने दे दिया। और क्या है? चल रुक देता ही नहीं देता अभी। देसी गांड पे डाढ़ा रख। चल यार पैसे लगाओ। अरे मोना डाकू साला ये तो मर गया, इसका माल निकालो अभी। चल निकालते हैं। जल्दी निकालो, इसका फोन तो छीन लिया ना। हाँ ठीक है, उसका पैसे निकालो जल्दी साले को। जल्दी करो फटाफट। चलो छोड़ मर गया पहले से ही। खोपड़ी में गोली मारता हूँ। तो सरदार को देंगे, सरदार खुश हो जाएगा हमारा। इधर आओ इधर आओ। यहाँ आदमी मर गया, खून हो गया खून। बस उतरी के तुम्हें खून लगा। कहाँ से आ जाते हैं? फोन मिलाओ सीआईडी पे। भैया सीआईडी पे लगाओ, सीआईडी पे लगाओ। अबे पुलिस क्या करेगी? सीआईडी पे लगाओ। यहाँ पे लगता है सीआईडी की बात हो रही है। हाँ यार मेरे को भी सुनाई दे रहा है। चलो अब देखते हैं, अपना काम तो बनता ही है। बाबूजी हमें मौका दे दो। अरे कौन हो तुम लोग? हम सीआईडी है। लगते तो ना हो सीआईडी। हम सीआईडी सीआईडी बोलने लगता है यार लग रहे हो। हम सीआईडी हमें मौका दे क्या दो। करना है? किसके लिए कॉल कर लोगे? हमें मौका दे दो। क्या करना है? चलो दे देते हैं। उठो उठो। देखो हमारे सर ना अभी फोन करते ही आ जाएंगे। बुलाएं? बुलाओ। फोन करो अभिजीत। हेलो हेलो सर, कहाँ पे हो तुम? हाँ अभिजीत, मैं अभी तो ऑफिस में हूँ। मर्डर हो गया सर यहाँ पर, जल्दी से जल्दी आ जाओ। आ रहा हूँ अभिजीत, आ रहा हूँ अभी 5 मिनट में। अभी निकालता हूँ गाड़ी। चलो जाओ जाओ जाओ। किधर हो गया मर्डर? सर ये हो गया। मर्डर। कुछ रुक जाओ, इसको पहले हटियो भाई साहब, हटियो आप हटो। साइड हटो, दूर हटो। सर इसमें तो लगता है गोली सी मारी है एकदम मत्थे में। मत्थे पे गोली लगी है सर इसके। ये देखो इसका मर्डर हुआ है, मर्डर। वही तो देखते हैं इसको और कहाँ लगाई है। मत्थे भी लगी है सर लगता है इसके। लैब में ले चलो इसको। लैब में ले चलो इसको। पकड़ो सर। पकड़ो। चलो सरदार को दिखाते हैं। आप लेके आए हैं, देते हैं सर मेरा है जो। सरदार को क्या लेके आए रे? अरे सरदार आज तुम्हारा मन खुश हो जाएगा यार। क्या लेके आए हैं सरदार? माल दिखाओ सरदार को। मिला है ये नई टेक्नोलॉजी लेके आया हूँ मैं।
अरे तू तो सारा ही लूट लाया रे। आज तो पार्टी चलेगी। बोल दे साले कुत्तों से जाकर पार्टी होगी। आज पसंदीदा देगी, पसंदीदा देगी। अभिजीत सर, बिठा दो इसको यहीं पे। शानू के नहीं आए अभी? आ जाएंगे, अभी आ जाएंगे, थोड़ी 2 मिनट में ही आ जाएंगे। फोन मिलाओ। फोन मिलाओ, फोन आपके पास था? फोन मिलाओ। मिलाता हूँ। हेलो हेलो शानू के सर, कहाँ हो आप? क्या बोल रहे हो? लैब में आ जाओ जल्दी, एक मौत हो गई है। 5 मिनट में अभी आया। अभिजीत इधर आओ। क्या हो गया सर? तेरी गोली। अरे सर हाँ, ये तो कार 98 लग रही है। कार 98 की गोली लग रही है। एसीपी सर को कॉल मिलाओ। अभी मिलाता हूँ सर पे कॉल। कोई बात नहीं, रुक जाओ सर जी, आ गए। एसीपी सर आइए। सर ये गोली लिख ली है इसमें। साड़ू के और बता, ये गोली है? हाँ जी। ये बात अब जी मैंने पहले ही बोला था, कुछ तो गड़बड़ है। सर जी, हमें भी इस केस से संबंध लोगों को उठाना पड़ेगा। तहकीकात शुरू करो। चलो।